Hello everyone, myself Rajkumar Meena, MBBS student, and now in this video we'll discuss about the heart sounds. Heart sounds क्या होती है? Heart sounds are the sounds produced by mechanical activities of heart during each cardiac cycle. कार्डियक साइकिल के दौरान जो मैकेनिकल एक्टिविटीज होती है उनसे जो साउंड प्रोड्यूस होती है उसे बोलते हैं अपन हार्ट साउंड्स। अब बात करते हैं कि मैकेनिकल एक्टिविटीज कौन सी होती है कार्डियक साइकिल के दौरान हार्ट के अंदर जिनसे हार्ट साउंड प्रोड्यूस होती है। नहीं, तो पहला है फ्लो ऑफ ब्लड थ्रू कार्डियक चैम्बर। कार्डियक चैम्बर कौन से? आर्टिकल एंड वेंट्रिकल। आर्टिकल एंड वेंट्रिकल के अंदर ब्लड के फ्लो के कारण हार्ट साउंड प्रोड्यूस होती है। एंड कॉन्ट्रेक्शन ऑफ कार्डियक मसल्स, कार्डियक मसल्स के कॉन्ट्रेक्शन के कारण हार्ट साउंड प्रोड्यूस होती है। एंड क्लोजर ऑफ वाल्व्स ऑफ द हार्ट। वाल्व्स कौन से? बाइकस्पिड, ट्राइकस्पिड एंड सेमिनल वाल्व्स होते हैं, उनके क्लोज होने पर हार्ट साउंड प्रोड्यूस होती है। अब बात करते हैं टाइप्स ऑफ साउंड्स के बारे में। हार्ट साउंड्स होते हैं वो 4 टाइप्स की होती हैं। फर्स्ट हार्ट साउंड, सेकंड हार्ट साउंड, थर्ड एंड फोर्थ। तो अपन एक एक के बारे में अच्छे से डिस्क्राइब करते हैं। पहले बात करते हैं फर्स्ट हार्ट साउंड के बारे में। फर्स्ट हार्ट साउंड S1, ये प्रोड्यूस होती है प्रोड्यूस बाय क्लोजर ऑफ आर्टियो वेंट्रिकल वाल्व्स। आर्टियो वेंट्रिकल वाल्व्स होते हैं जैसे अपने बाइकस्पिड एंड ट्राइकस्पिड वाल्व्स होते हैं, उनके क्लोज होने पर ये प्रोड्यूस होती है। एंड ये लॉन्ग, सॉफ्ट एंड लो पिच साउंड होती है। लो पिच साउंड मीन्स होता है, पिच मीन्स होता है फ्रिक्वेंसी। इसका फ्रिक्वेंसी लो है मतलब एनर्जी हाई है, तो मतलब ये थोड़ी लाउड होती है। नहीं, जैसे कि मेल के अंदर लो पिच्ड साउंड होती है और फीमेल की हाई पिच साउंड होती है थोड़ी। तो ये लॉन्ग, सॉफ्ट एंड लो पिच साउंड होती है। एंड रिसेंबल द स्पोकन वर्ड लब, ये सुनने में लब के जैसे साउंड क्रिएट करती है या लब के जैसे सुनाई देती है। एंड हियर्ड बाय द स्टेथोस्कोप, इसे अपन स्टेथोस्कोप से आसानी से सुन सकते हैं। ये तो हो गया अपना फर्स्ट हार्ट साउंड। नेक्स्ट बात करते हैं अपन सेकंड हार्ट साउंड के बारे में। सेकंड हार्ट साउंड होती है प्रोड्यूस्ड बाय क्लोजर ऑफ द सेमिन्यूलर वाल्व्स। ये सेमिन्यूलर वाल्व्स होते हैं, उनके क्लोज होने पर प्रोड्यूस होती है। एंड ये शॉर्ट, शार्प एंड हाई पिच्ड साउंड होती है। एंड रिसेंबल द स्पोकन वर्ड डब, ये डब के जैसे सुनाई देती है। एंड हियर्ड बाय द स्टेथोस्कोप, इसे अपन स्टेथोस्कोप से सुन सकते हैं। जो फर्स्ट एंड सेकंड हार्ट साउंड होती है ना, ये दोनों क्लासिकल साउंड्स होती है, मतलब इन्हें नॉर्मल कंडीशन में भी अपन सुन सकते हैं। लेकिन थर्ड एंड फोर्थ हार्ट साउंड है, इनके लिए कोई पैथोलॉजिकल कंडीशन या कोई डिजीज की कंडीशन में इन्हें सुन सकते हैं। अब बात करते हैं थर्ड हार्ट साउंड के बारे में। तो थर्ड हार्ट साउंड क्या होती है? ये प्रोड्यूस ड्यूरिंग रैपिड फिलिंग पीरियड ऑफ द कार्डियक साइकिल। कार्डियक साइकिल का जो रैपिड फिलिंग पीरियड होता है ना, उसके दौरान ये सुनाई देती है थर्ड हार्ट साउंड। अब रैपिड फिलिंग पीरियड क्या होता है? रैपिड फिलिंग पीरियड होता है जब अपना आर्टिकल होता है, आर्टिकल कॉन्ट्रैक्ट होता है। तो आर्टिकल के कॉन्ट्रैक्ट होता है तो ब्लड क्या करता है? आर्टिकल से वेंट्रिकल की तरफ मूव करता है। तो वेंट्रिकल की तरफ ब्लड का फ्लो होता है, तो ब्लड के फ्लो के कारण जो वेंट्रिकल वॉल होता है ना, उनमें रश होता है। ब्लड के फ्लो के कारण वेंट्रिकल के वॉल में रश होता है, जिससे वाइब्रेशन जनरेट होता है, उससे थर्ड हार्ट साउंड प्रोड्यूस होता है। तो रैपिड फिलिंग वही है, रैपिड फिलिंग फेज, ब्लड मूव इनटू द वेंट्रिकल। आर्टिकल जो कॉन्टेक्ट करता है तो ब्लड है जो वेंट्रिकल के अंदर मूव करता है। एंड ब्लड रश विद वेंट्रिकल वॉल, और ब्लड है जो उससे रश करता है वेंट्रिकल के वॉल से, जिससे वाइब्रेशन जनरेट होता है और हार्ट साउंड को प्रोड्यूस करता है, मतलब थर्ड हार्ट साउंड को प्रोड्यूस करता है। नहीं, और इट इज ए माइल्ड साउंड, ये धीमी साउंड होती है। सो इट इज नॉट हियर्ड बाय यूजिंग स्टेथोस्कोप इन नॉर्मल कंडीशन। इन्हें नॉर्मल कंडीशन में स्टेथोस्कोप से नहीं सुन सकते हैं। इट कैन बी हियर्ड बाय यूजिंग ए माइक्रोफोन, इन्हें माइक्रोफोन से सुना जाता है। फर्स्ट एंड सेकंड हार्ट साउंड को स्टेथोस्कोप से सुनते हैं, एंड थर्ड हार्ट साउंड को अपन माइक्रोफोन से सुनते हैं। एंड नेक्स्ट है इन यंग पीपल एंड एथलेटिक्स, इट इज ए नॉर्मल फिनोमिना बट इन ओल्डर पीपल इट इंडिकेट्स द प्रेजेंस ऑफ कंजेस्टिव हार्ट फेलियर। जो यंग पीपल और एथलेटिक्स होते हैं उनके अंदर तो ये नॉर्मल फिनोमिना है थर्ड हार्ट साउंड्स का, ये सुनाई दे सकता है। लेकिन अगर ओल्डर पीपल में थर्ड हार्ट साउंड सुनाई दे रहा है तो ये हार्ट फेलियर को कॉज करता है। मतलब इसमें रैपिड फीलिंग होता है, एकदम से तेज ब्लड एकदम से मूव करता है, तो उससे ब्लड जो हार्ट है अपना फेल हो सकता है। हार्ट फेलियर मतलब ब्लड है जो हार्ट है जो ब्लड को सही तरीके से पंप करने के लिए नहीं होगा, मतलब हार्ट है जो ब्लड को सही तरीके से पंप नहीं कर पाएगा। तो ऐसी कंडीशन में तो यही ओल्डर पीपल्स के अंदर अगर ये थर्ड हार्ट साउंड सुनाई दे रही है तो इसका मतलब है कि उसके अंदर हार्ट फेलियर्स हो सकता है ना। नेक्स्ट बात करते हैं अपन फोर्थ हार्ट साउंड के बारे में। फोर्थ हार्ट साउंड क्या है? ये प्रोड्यूस्ड बाय इंक्रीज स्टिफनेस ऑफ द लेफ्ट वेंट्रिकल ड्यू टू स्कार टिश्यू फॉर्मेशंस।
दिस मे बी मैनिफिकेशंस ऑफ कोरोनरी हार्ट डिजीज। ये फोर्थ हार्ट साउंड प्रोड्यूस होती है जब अपना लेफ्ट वेंट्रिकल होता है ना, उसके स्टिफनेस के बढ़ जाने के कारण। स्टिफनेस कैसे बढ़ेगा? जो अपनी स्कार टिश्यू होती है, स्कार टिश्यू होती है, ये कार्डियक मसल्स की तरह नहीं होती, मतलब ये कॉन्ट्रैक्ट रिलैक्स वगैरह नहीं होती, मतलब ये ब्लड को पंप करने के लिए कोई रोल नहीं देती है ये, तो ब्लड अच्छे से पंप नहीं कर पाएगा, जो कि कोरोनरी डिजीज को कॉज कर देगा। नहीं तो उसके दौरान ये सुनाई देती है, मतलब जब अपनी लेफ्ट वेंट्रिकल है उसकी स्टिफनेस, मतलब उसकी कठोर हो जाएगा या मोटा हो जाएगा, तो उसके कारण ये सुनाई देगा। तो स्टिफ कैसे होगा, मतलब कठोर कैसे होगा? अपने स्कार टिश्यू है उनका फॉर्मेशन होने लग जाएगा लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर, जो कि एक कोरोनरी हार्ट डिजीज है उसे कॉज करता है। एंड इट बिकम्स हियर्ड इन पैथोलॉजिकल कंडीशन। और जो अपनी फोर्थ हार्ट साउंड है, इसे पैथोलॉजिकल कंडीशन वो होता है कोरोनरी हार्ट डिजीज के दौरान इसे सुन सकते हैं अपन, है ना। इट इज स्टडीड बाई ग्राफिकल रिकॉर्डिंग, और इसे अपन ग्राफिकल रिकॉर्डिंग के द्वारा स्टडी कर सकते हैं। फर्स्ट हार्ट साउंड एंड सेकेंड हार्ट साउंड को अपन स्टेथोस्कोप से सुन सकते हैं। थर्ड हार्ट साउंड को अपन माइक्रोफोन से, एंड फोर्थ हार्ट साउंड को अपन ग्राफिकल रिकॉर्डिंग के द्वारा स्टडी कर सकते हैं। तो ये अपनी 4 हार्ट साउंड हो गई। नाउ थैंक यू।